मुंबई में एक बार फिर से भीषण हादसा हुआ है। आग यहां पर लगी है। आग मुंबई की सेशन कोर्ट में लगी है और मौके पर दमकल की 5 गाड़ियां इस वक्त पहुंच चुकी हैं। दमकल कर्मी राहत और बचाव कार्य में जुट गए हैं, लेकिन आग पर अभी काबू पाया नहीं गया है। किस वजह से ये आग लगी, इसकी जानकारी भी अभी तक नहीं लग पा रही है। और हालांकि अभी तक किसी के हताहत होने की खबर इस घटना से नहीं आई है और दमकल की 5 गाड़ियां इस वक्त कड़ी मशक्कत कर रही हैं ताकि इस आग पर जल्द से जल्द काबू पा लिया जाए। सेशंस कोर्ट में ये आग लगी है। एक बार फिर से राहुल का रुख करते हैं, हमारे साथ जुड़े हुए हैं। राहुल, क्या जानकारी इस आग को लेकर आपके पास है? देखिए, सुबह 7:30 बजे के आसपास फायर ब्रिगेड डिपार्टमेंट को कॉल आया कि सेशन कोर्ट की तीसरी मंजिल पर ये आग लगी है और जैसे ही जानकारी फायर ब्रिगेड और स्थानीय पुलिस को मिली, मौके पर पहुंच गए हैं। फायर फाइटिंग का काम लगातार चल रहा है। लगभग 5 दमकल की गाड़ियां मौके पर हैं। लेवल 2 की ये फायर की घटना बताई जा रही है। दमकल के आला अधिकारी भी पहुंच गए हैं और सेशंस कोर्ट चूंकि तीसरी मंजिल पे आग लगा है तो इसको तुरंत कंट्रोल करने की पूरी कोशिश की जा रही है मुंबई फायर ब्रिगेड द्वारा। और रही बात आग भभकने की, तो फिलहाल मुंबई फायर ब्रिगेड पूरी कोशिश कर रही है कि आग और अन्य मंजिलों पर न पहुंचे। कंट्रोल करने की पूरी कोशिश की जा रही है। कुछ ही घंटों में कंट्रोल पा भी लिया जाएगा, क्योंकि बहुत बड़ी आग इसको लगी थी। लेकिन मुंबई फायर ब्रिगेड के जवान वहां पर मौके पर पहुंच गए हैं। रेस्क्यू ऑपरेशन लगातार जाना है। अभी तक कोई भी इस घटना में हताहत की कोई खबर नहीं मिली है। 7:30 बजे से लेकर अब तक फायर फाइटिंग चल रहा है, लेकिन राहत की बात यह है कि मुंबई फायर ब्रिगेड लगातार कंट्रोल करने की कोशिश कर रही है इसको। किस वजह से राहुल ये आग लगी, इसको लेकर क्या कोई जानकारी लग पा रही है? देखिए, प्राथमिक तौर पर जानकारी जो किसी भी आग में होती है वो शॉर्ट सर्किट होता है। 7:30 बजे वक्त ये आग लगी है। सेशन कोर्ट के जो कार्रवाई होती है वो बिल्कुल बंद रहती है। कर्मचारी इक्का दुक्का ही होते हैं। कार्रवाई लगभग 10 और 11 के बीच शुरू होती है, तब जाकर भीड़ भाड़ होता है वहां पर। लेकिन कारणों की बात करें तो प्राथमिक तौर पर शॉर्ट सर्किट बताया जा रहा है। अभी पूरा जब ये फायर कंट्रोल में आ जाएगा, कूलिंग ऑपरेशन हो जाएगा फायर ब्रिगेड द्वारा, तब जाकर इसकी जांच की जाएगी आखिरकार आग लगने का कारण सही क्या है। चलिए, शुक्रिया आपका राहुल, बहुत बहुत इस जानकारी के लिए भी। तो सेशंस कोर्ट के अंदर ये आग लगी है और उस पर काबू करने की कोशिश इस वक्त फायर ब्रिगेड की तमाम गाड़ियां वहां पर मौजूद कर रही हैं।